दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि अगर हम ज़्यादा तीखा या तेज़ी से खाते हैं तो हमें हिचकी की परेशानी हो जाती है। पर क्या आपको पता है कि आखिर हिचकी क्यों आती है? बहुत ही गजब की जानकारी देंगे। अगर आपको ऐसी ही जानकारी पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, हमें हिचकी क्यों आती है? हम आपको बता दें कि हमारे छाती और पेट के बीच डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो हमारे फेफड़ों में हवा भरने का कार्य करती है। लेकिन जब हम कोई ज्यादा तीखा खाना या तेजी से हंसते हैं तो डायफ्राम को नियंत्रित करने वाले नसों में कुछ हलचल सी हो जाती है और हमारे फेफड़े में तेजी से हवा अंदर आ जाती है, जिसके कारण हमें हिचकी आनी शुरू हो जाती है।